Good morning, class. How are you? I hope you all will be good and safe. Children, in previous two videos, I have explained the chapter Accounting for Partnership Firm, Basic Concepts. But before starting a new topic, I have explained again all the previous topics for your revision. So far I told you in this chapter, like meaning of partnership. First, the meaning of partnership is, partnership is the relation between person who have agreed to share the profits of a business carried on by all or any of them acting for all. Features, minimum two or more members, agreement can be written or oral, lawful business, mutual agency, sharing profit ratio, business carried. Next, partnership firm, collectively the partners constitute called the partnership firm. Partnership deed means a written agreement signed by all the partners and duly stamped as per Stamp Act 1889 is called partnership deed. And the important content of partnership deed are, first, name and address of the firm, name, description and address of the partners, principal place of business, nature of business, capital contribution status, interest on capital, interest on drawing, profit sharing ratio, remuneration to partners, rights and duties of partners. These many types of content of partnership deed should be mentioned in a written agreement. And some rules will be followed in the absence of partnership deed, like profit sharing ratio will be shared always equally. Interest on drawing, no interest on drawing is charged in the absence of partnership deed. Interest on capital, no interest on capital is paid. Interest on partner's loan will be used 6%. Salary, commission, not allowed. These are the rules will be used in the absence of partnership deed. And the next topic was partner's capital account. Partner's capital account we have prepared by two methods. First, fixed capital method. Fixed capital method means, it means capital invested by each partner in the firm remains fixed unless a partner introduces additional capital or withdraws out of his capital. In fixed capital method, we have prepared two accounts. First, partner's capital account, and second is partner's current account. Next, fluctuating capital method. According to fluctuating capital method, we have prepared only one account, that is called partner's capital account or can be called partner's current account. In this account, the capital fluctuate with every transaction, so it is called fluctuating capital method. Already I have explained all the formatting in previous video. Today I will explain again a numerical question related to partner's capital account. So let's start. So the question is, Tripathi and Chauhan are partners in a firm sharing profit and losses in the ratio 3-2. Their capitals were 60,000-40,000 as on January 1st, 2015. During the year, they earned a profit of ₹30,000. According to the partnership deed, both the partners are entitled to ₹1,000 per month as salary and 5% interest on their capital. They are also to be charged an interest of 5% on their drawings, irrespective of the period, which is ₹12,000 for Tripathi, ₹8,000 for Chauhan. Prepare partner's account when capitals are fixed. So children, in this question we have prepared partner's capital account with two method, fixed capital method and fluctuating capital method. So सबसे पहले यहाँ पर मैं fixed capital method से कैसे हम capital accounts को prepare करेंगे ये मैं बता रही हूँ. So according to fixed capital method, we have prepared two accounts. First, partner's capital account. Second, partner's current account.
So first of all, we have to prepare partner's capital account. पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट बनाने के लिए इस क्वेश्चन में हमें बताया कि टू पार्टनर्स हैं त्रिपाठी और चौहान, दोनों की कैपिटल कंट्रीब्यूटेड है 60,000 और 40,000, दोनों ने यहाँ पर ड्राइंग यूज की है, 1,000 की सैलरी दोनों को मिल रही है, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल चार्ज किया जाएगा 5%, ड्राइंग चार्ज होगा 5% और ड्राइंग 12,000 8,000 इन दोनों ने पर्सनल यूज में की है। इसके बाद यहाँ पर प्रॉफिट है फर्म के पास 30,000। सो चिल्ड्रन, चाहे क्वेश्चन कोई भी हो, लेकिन अगर फर्म क्वेश्चन में प्रॉफिट है तो हमें उसको डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए सबसे पहले प्रॉफिट लॉस एप्रोप्रिएशन बनाना पड़ता है। प्रॉफिट लॉस एप्रोप्रिएशन, सो चिल्ड्रन इन दिस क्वेश्चन वी हैव प्रिपेयर टू अकाउंट्स, फर्स्ट फिक्स कैपिटल अकाउंट and second is fluctuating capitals account. So in this question we have prepared two accounts, fixed capital account and fluctuating capital account. But fixed capital account we have prepared two accounts, first partners capital account and second is partners current account. And according to fluctuating capital method we have prepared only one account, partners current account, or can we say partners capital account. Okay, so first of all I have prepared partners capital account by fixed method. इस क्वेश्चन में बच्चा हमेशा हमें ध्यान रखना है कि जैसे क्वेश्चन में यहाँ दिया है कि त्रिपाठी चौहान दो पार्टनर हैं, दोनों का रेशियो 3:2 है, कैपिटल कंट्रीब्यूशन 60,000 40,000 की दोनों की है, ड्यूरिंग द ईयर द प्रॉफिट है 30,000 का, तो इस प्रॉफिट को डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए हमें एक प्रॉफिट लॉस एप्रोप्रिएशन अकाउंट यहाँ पर प्रिपेयर करना पड़ेगा। प्रॉफिट लॉस एप्रोप्रिएशन अकाउंट एक एक्सटेंशन है किसका, प्रॉफिट लॉस एप्रोप्रिएशन अकाउंट का, कि प्रॉफिट जो हम प्रॉफिट लॉस सबसे पहले हमने प्रॉफिट लॉस अकाउंट बनाना सीखा था, हमने वहां पर देखा था कि अगर डेबिट साइड में अमाउंट रिमेन होती है दैट इज कॉल्ड नेट प्रॉफिट, अगर क्रेडिट साइड में अमाउंट रिमेन होती है दैट इज कॉल्ड नेट लॉस। When we have prepared profit loss appropriation account, that time net profit will be credit and net loss will be debit. Okay, so according this we have prepared profit loss appropriation account, and profit loss appropriation account will be prepared for distribution the profit among the partners. तो सबसे पहले हमें यहाँ पर जो 30,000 का प्रॉफिट है पार्टनर्स का, उसको डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए प्रॉफिट लॉस एप्रोप्रिएशन अकाउंट को प्रिपेयर करना पड़ेगा। एनपी 30,000 प्रॉफिट ट्रांसफर्ड टू पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट। 30,000 को हम पार्टनर्स में अब कैसे डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, 30,000 का प्रॉफिट है, त्रिपाठी और चौहान का रेशो हमें गिवन है 3:2, टोटल रेशो हो जाएगा 5, 30,000 डिवाइड बाय 5 इज इक्वल्स टू 6,000, 6,000 इंटू 3, 6,000 इंटू 2, तो 6,000 इंटू 3, तो इसका मतलब त्रिपाठी को प्रॉफिट यहाँ पर मिलेगा त्रिपाठी 18,000, चौहान 12,000 एंड द टोटल प्रॉफिट इज 30,000। तो यहां से हमने देखा कि जो 30,000 का प्रॉफिट था अकॉर्डिंग टू फिक्स कैपिटल मेथड त्रिपाठी को 18,000 और चौहान को 12,000 प्रॉफिट यहां पर रिसीव हो रहा है। नाउ वी हैव प्रिपेयर पार्टनर्स, अब हम यहां पर सेकंड बनाएंगे पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट बाय फिक्स मेथड। पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में हमने जब देखा कि यहाँ पर जब हम कैपिटल अकाउंट बनाएंगे तो यहाँ कोई भी सेकेंडरी अमाउंट ट्रांजैक्शन यूज नहीं होगी, केवल कैपिटल ही ट्रांजैक्शन होगी। बैलेंस बीडी, बैलेंस यहाँ पर कैपिटल का है त्रिपाठी 60,000, चौहान 40,000,
सेम यही अमाउंट यहाँ पर ट्रांसफर हो जाएगी, कोई एडिशनल इन्फॉर्मेशन या कोई भी एडिशनल ट्रांजेक्शन इसमें पोस्ट नहीं होगी। सेम पर्टिकुलर्स त्रिपाठी चौहान, बैलेंस ब्रॉड डाउन सॉरी सीडी 60,000 40,000 60,000 40,000। नाउ द अकाउंट विल बी क्लोज एंड द सेकेंड अकाउंट विल प्रिपेयर। अब हम सेकेंड अकाउंट प्रिपेयर करेंगे, पार्टनर्स करंट अकाउंट। पार्टनर्स करंट अकाउंट में जितनी भी कैश और बैंक की ट्रांजेक्शन्स हैं हम उन सबको यहाँ पर पोस्ट करेंगे। चलिए पर्टिकुलर्स त्रिपाठी चौहान, यहाँ पर जितनी भी ट्रांजेक्शन रिलेटेड टू सैलरी, रिलेटेड टू कमीशन, रिलेटेड टू प्रॉफिट वो होगी, वो सब यहाँ पर हम ट्रांसफ़र करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर आएगा बाय सैलरी, सैलरी दोनों को मिल रही है 12,000 12,000। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल चार्ज हो रहा है कितना 5%, कैपिटल है यहाँ पर 60,000, तो 60,000 इंटू 5 3,000 एंड 2,000। नेक्स्ट प्रॉफिट यहाँ पर हमारे पास आया है त्रिपाठी 18,000 चौहान 12,000 टोटल। नाउ द टोटल इज 33,000 एंड 26,000। क्रेडिट में हम लिखेंगे त्रिपाठी चौहान टू ड्रॉइंग्स। अब फर्म इनसे क्या लेगी, ड्रॉइंग्स लेगी अपनी, ठीक है। तो ड्रॉइंग्स कितनी है त्रिपाठी की 12,000 और चौहान 8,000। इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग चार्ज होगा, इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग 5%, कितना हुआ 600 400। बैलेंस आ जाएगा बैलेंस सीडी 20,400 17,600 एंड द टोटल इज 33,000 एंड 26,000। सो फर्स्ट ऑफ ऑल आई हैव टू प्रिपेयर द पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट बाय फिक्स कैपिटल मेथड, सेकेंड बाय फ्लक्चुएटिंग कैपिटल मेथड। फ्लक्चुएटिंग मेथड में हम सबसे पहले सेम पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट बनाएंगे जैसे हमने पिछली तरफ बनाया था, तो सेम हो जाएगा ये, तो यहाँ पर कोई चेंजेस नहीं आएंगे। नेक्स्ट हम प्रिपेयर करेंगे पार्टनर्स करंट अकाउंट। अब हम प्रिपेयर करेंगे पर्टिकुलर्स त्रिपाठी चौहान, सैलरी 12,000 12,000, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल 3,000, सेम फॉर्मेट विल बी यूज, प्रॉफिट लॉस एप्रोप्रिएशन अकाउंट। प्रॉफिट लॉस एप्रोप्रिएशन से अमाउंट ट्रांसफर हो रही है 1,200 800, टोटल 16,200 14,800। प्रॉफिट लॉस एप्रोप्रिएशन ये कैसे आया ये भी मैं बताऊंगी कैसे आई है, ठीक है। इसके बाद है त्रिपाठी चौहान, यहाँ पर आ जाएगा हमारा ड्रॉइंग्स 12,000, ड्रॉइंग्स इंटरेस्ट आएगा 1,200 800, ड्रॉइंग है 12,000 की और ये 8,000 की, इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग है यहाँ पर 600 400, बैलेंस कैरेट डाउन 3,600 and 6,400। अकॉर्डिंग योर एनसीईआरटी बुक दिस क्वेश्चन विल बी सॉल्व अकॉर्डिंग टू फ्लक्चुएटिंग कैपिटल मेथड। तो यहाँ पर जो ये आंसर है ये फ्लक्चुएटिंग कैपिटल मेथड के मेथड से जो है वो सॉल्व किया है और उसका ये आंसर है, ठीक है। 3,600 6,400, टोटल 16,200 14,800। अब यहाँ पर प्रॉफिट लॉस एप्रोप्रिएशन में ये कैसे आया इसको देखते हैं। प्रॉफिट लॉस एप्रोप्रिएशन अकाउंट, प्रॉफिट है फर्म के पास, एनपी फर्म के पास था 30,000। इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग, ये मैंने बताया था कि इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग प्रॉफिट है फर्म का, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल प्रॉफिट है पार्टनर्स का। तो यहाँ पर ड्रॉइंग है कितनी 600 का इंटरेस्ट चार्ज हो रहा है, चौहान पे कर रहे हैं 400, तो टोटल इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग फर्म को मिलेगा 1,000। अब यहाँ पर जो प्रॉफिट है फर्म का वो इंक्रीज होकर के कितना हो गया है 31,000 का। इसमें से फर्म जो है अब डिडक्शन करेगी, क्या डिडक्शन करेगी,
सबसे पहले फर्म क्या देगी इनको, इंटरेस्ट, सॉरी सैलरी पे करेगी। सबसे पहले फर्म इनको सैलरी देगी 12,000 त्रिपाठी को, 12,000 चौहान को, तो यहाँ पर 24,000 ये क्या जाएगी सैलरी। इसके बाद आएगा इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल त्रिपाठी चौहान 3,000 2,000 टोटल 5,000। नेक्स्ट प्रॉफिट, अब इसमें से इनको माइनस करेंगे तो हमारे पास प्रॉफिट रिमेन होगा 2,000 का। प्रॉफिट हमारे पास रिमेन हो जाएगा 2,000 का, 2,000 को फिर से हम डिवाइड करेंगे 5 से तो ये आएगा 400। अब यहाँ पर एक का रेशो है 3 और दूसरे का रेशो है 2, 4 3 जा 12 4 2 जा 8, तो यहाँ पर इसका मतलब रिमेनिंग जो प्रॉफिट है वो भी डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा पार्टनर्स को अकॉर्डिंग टू रेशो। अकॉर्डिंग टू रेशो त्रिपाठी को रिसीव होगा 1200 और चौहान को रिसीव होगा 800 एंड द टोटल प्रॉफिट 2000 और टोटल हो जाएगा 31,000। सो चिल्ड्रन टुडे आई हैव एक्सप्लेन द न्यूमेरिकल क्वेश्चन फॉर फिक्स्ड कैपिटल मेथड एंड फ्लक्चुएटिंग कैपिटल मेथड। आई होप दिस क्वेश्चन विल बी क्लियर।